जंगल का ऑर्केस्ट्रा कभी नहीं रुकता, कभी तेज तो कभी धीमा होता रहता है बस। मगर फनकार बदलते रहते हैं। अंधेरे के आगोश में समाते जंगल में अब नए फनकारों की बारी है। चलिए मिलते हैं स्याह रातों में जश्न मनाने वाले इन किरदारों से। प्रणय निवेदन करता हुआ मॉटल्ड वुड आउल। और फीमेल के रिस्पॉन्स पर उसका रिएक्शन। और यहां वे एक दूसरे को अपनी लोकेशन इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। The king of darkest sky, Indian eagle owl. खरगोश जैसे जीवों को दबोच कर फाड़ देने वाले पंजों से लैस। बेहद गुस्सैल फितरत। शाम के बाद हमलावर और अपने इलाके में किसी की मौजूदगी बर्दाश्त नहीं इसे। टारगेट तय करके उसी पर आंखें गड़ाकर उड़ता है। बेहद खामोश परवाज होती है इसकी, बिल्कुल बेआवाज। गर्मियों की एक शाम, सूरज ढलने से बेखबर मैं इन्हें फिल्माने में मशगूल था। ये एक फीमेल थी। मेरे कदमों की आहट पर इसने मुझे वार्न किया, लेकिन मैं समझ नहीं पाया। कुछ ही दूर बैठे मेल ने इसे रेस्पॉन्ड किया। दोनों ने मिलकर कुछ तय कर लिया था। मैं उनके टारगेट पे था, लेकिन मैं इससे अनजान था। जमीन से सटकर उड़ता हुआ मेल फीमेल के राइट साइड में एक पेड़ पर आ गया। उसने एक नजर मेरी और मेल की पोजीशन पर डाली और मेरे पीछे एक ऊंची टहनी की ओर उड़ी। आई वॉज सराउंडेड बाय देम। मैंने कैमरे को उसकी ओर घुमाया और फोकस कर ही रहा था कि मेरे पीछे से चीखता हुआ मेल उड़कर मेरी गर्दन को छूता हुआ निकला। कैमरा बंद करना भूलकर मैं ट्राइपॉड उठाकर भागा। वो दोनों मेरे सर के ऊपर अजीब तरह से मंडरा रहे थे। मैं बमुश्किल वहां से निकल पाया। मेरी बर्डिंग लाइफ का सबसे खौफनाक एक्सपीरियंस था ये।
शाम ढलते ही इस तीखी और कसैली आवाज से जंगल में लगता है हम कहीं फंस रहे हैं। यह आवाज एक अल्टीमेटम जैसी लगती है बाहर निकल जाने के लिए। सारी रात एक्टिव रहने वाला ये परिंदा है इंडियन नाइटजार। अंधेरे से पैदा हुई नाउम्मीदी के भंवर में फंसे जंगल में घूम घूम कर उम्मीद की किरण जगाती है इस परिंदे की आवाज। कहती है सब्र कर, सवेरा होगा। यह है इंडियन थिकनी।